दुनिया की 3 सबसे फास्टेस्ट बाइक जिनकी टॉप स्पीड इतनी है कि आप सोच भी नहीं सकते हो, और लास्ट वाली बाइक की तो टॉप स्पीड इतनी है कि आप उसे रोड पर देख भी नहीं सकते हो। सो वेल, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी मेरी तरह बाइक लवर हैं तो वीडियो को एक लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो नंबर 3 पर आती है BMW S1000 RR, और इस बाइक की टॉप स्पीड 355 किलोमीटर पर आवर होती है, और ये बाइक 0 से 100 किलोमीटर की स्पीड मात्र 3.4 सेकंड में अचीव कर सकती है। तो नंबर 2 पर आती है निंजा H2R, और इस बाइक की टॉप स्पीड 400 किलोमीटर पर आवर होती है, और निंजा H2R 0 से 100 किलोमीटर की स्पीड मात्र 2.8 सेकंड में अचीव कर सकती है। सो फाइनली नंबर 1 पर आती है दुनिया की सबसे फास्टेस्ट बाइक डॉज टॉमबक, और इस बाइक की टॉप स्पीड 680 किलोमीटर